सब्सक्राइब कीजिए डीपीएम टेक्नोलॉजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम परम मिश्रा है और आप देख रहे हैं डीपीएम टेक्नोलॉजी। दोस्तों, साल जो है वो खत्म होने वाला है और मैं लेकर आ गया हूँ एक बेहतरीन फोन की अनबॉक्सिंग। जी हाँ, एलजी का V30 Plus इंडिया पे लॉन्च हो चुका है और मैंने इसे परचेज भी कर लिया है। तो अभी मैंने बॉक्स को ओपन नहीं किया है, मुझे अंदर की तरफ व्हाइट कलर का बॉक्स दिख रहा है, तो मैं चलिए इसको ओपन कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ एक अनबॉक्सिंग का वीडियो। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि आप ये फोन जीत सकते हैं अगर आप करते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट बॉक्स में लिखते हैं। तो चलिए देखते हैं। बॉक्स की पैकिंग बात करें तो कुछ इस तरह से मिलेगा। यहाँ पर लिखा गया है V30 Plus, इसमें आपको एक रैपर लगा के दिए गए, यहाँ पर एक सील। तो जल्दी से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं फोन कैसे मिलता है। तो बॉक्स के ऊपर की बात करें तो यहाँ पर कुछ खास नहीं लिखा गया। यहाँ पर MQO क्वालकॉम स्नैपड्रैगन LG इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पर लिखा गया है। मॉडल नंबर की बात करें तो मॉडल नंबर यहाँ पर लिखा है LG H930TS और सिल्वर कलर में हमको मिला है। दिसंबर में ही बना, मतलब लेटेस्ट पीस मिला है। यहाँ पर आप 128 GB का ब्रांडिंग की गई है, देख सकते हैं। V30 Plus में लिखा गया, कीमत यहाँ पे 60,000 लिखी गई है, लेकिन आपको ये 40,000 से कम होगी। वेट की बात करें तो 158 ग्राम इसका वेट है। डायमेंशन लिखी गई है, यहाँ पर इसकी सारी रेटिंग बताई गई। 1.220 वाट पर केजी हेड के लिए, 0.800 वाट पर केजी बॉडी के लिए दी गई है। बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन होता है और यहाँ सबसे पहले आपको दिखेगा फोन को कवर करके दिया गया है। आजकल ये ट्रेंड चल गया है, फोन को क्लियर करने के लिए क्लॉथ दिया जाता है। तो सबसे पहले आपको दिखाई देता है फोन को रखते हैं साइड में और देखते हैं क्या कुछ है बॉक्स कंटेंट। तो सबसे पहले आपको मिलता है एक छोटा बॉक्स, इसके अंदर दी गई एक सिम इजेक्टर टूल। इनका डिजाइन अलग ही होता है। यहाँ पर इसके बाद आपको मिल जाती है क्विक स्टार्ट गाइड, उसके बाद आपको मिल जाती है वारंटी कार्ड, स्मार्टफोन, टैबलेट या अदर चीज़ों के लिए। तो उसके बाद आपको एलजी की ब्रांडिंग चार्जर मिल जाता है कुछ इस तरह से, यहाँ राइट साइड में पिन कर सकते हैं। और इसकी रेटिंग की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं 9 वोल्ट 1.8 वाट मिलती है। और यहाँ पर एक ऊपर की तरफ आप देखेंगे तो जरूर आपको दिखेगा, यहाँ पर लिखा गया है फास्ट चार्जर स्पेशली। तो चलिए देखते हैं अब क्या है। यहाँ आपको A टाइप से C टाइप केबल दी गई है। लास्ट में आपको मिलता है एक ईयरफोन, जो कि एलजी की खासियत है, वो अपने फ़ोन को हमेशा आपको ईयरफोन देते हैं। और ये वाले देख लेते हैं कैसे। इन फोन में जो ईयरफोन दिए गए हैं वो एलजी के ही दिए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एलजी की ब्रांडिंग की गई है, आप देख सकते हैं। और ये जो केबल है ये भी अच्छी क्वालिटी की है। अब चलते हैं फ़ोन की तरफ। तो अब चलते हैं फ़ोन की तरफ, देख लेते हैं क्या कुछ दिया गया है। तब ये फ़ोन कुछ इस तरह से यहाँ मिलता है, ये कवर है, इसको निकाल देते हैं। ये जो मेन फ़ोन है सामने से आपको पूरी तरफ ब्लैक मिलता है। यहाँ पर ऊपर की तरफ दिखेगा कैमरा बताया गया है, इनका स्पीकर और लाइट सेंसर वगैरह पास में आपको दिखा देंगे। नीचे की तरफ कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर आपको एक क्रोम फेंसिंग दी गई है। पीछे की तरफ आपको शाइनी सिल्वर कलर मिलता है, जो कि काफी शाइनी है। यहाँ पर कैमरे दिए गए हैं, एलईडी लाइट दी गई है। यहाँ पर आपको लेजर ऑटो फोकस मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। V30 Plus लिखा गया है, नंबर वगैरह। नीचे की तरफ एलजी की ब्रांडिंग में की गई, लिखा गया मेड इन इंडिया। और मैं आपको दिखा देता हूँ, ऊपर की तरफ 3.5 mm का जैक मिल जाता है। इस सेकेंडरी माइक दिया गया है, नॉइस कैंसिलेशन के। यहाँ पर आपको बैंड दिए गए हैं नेटवर्क के लिए। राइट साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर मिल जाते हैं और नीचे की तरफ आपको मिल जाता है प्राइमरी माइक, C टाइप पोर्ट, स्पीकर ग्रिल और कुछ भी नहीं। लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे मिल जाता है। सिम ट्रे जो है यहाँ पर वो हाइब्रिड सिम है, 2 नैनो सिम लगा सकते हैं, फिर 1 नैनो सिम या माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं, ऐसा यहाँ पर लिखा गया है। पावर ऑन कर लेते हैं जल्दी से। और पावर का जो बटन हो वो आपको याद ही होगा, वो फिंगरप्रिंट स्कैनर में दिया गया है। इसको आप प्रेस करके रखेंगे और फोन ऑन हो जाएगा। हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 6 इंच की स्क्रीन है। जो डिस्प्ले है वो पिको रेजोल्यूशन का है, जिसको बोलते हैं क्वाड HD। यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं। जल्दी से फ़ोन को सेटअप कर लेते हैं। हमारा फ़ोन यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। ये आप देख सकते हैं चेंज की गई स्क्रीन 18:9 के यहाँ पर बताया गया है कि अगर आपका अनरिस्पॉन्सिव हो जाता है तो आप अपनी पावर बटन को बनाए रखें रिस्टार्ट करने के लिए।
आप देख सकते हैं जो फ़ोन में दिया गया है ये यही है कि आपका फ़ोन अगर अनरिस्पॉन्सिव हो जाता है तो आप पावर बटन को दबा के रखिए, फ़ोन ऑन हो जाएगा। और चलिए इसके सेटिंग के बारे में देख लेते हैं, कुछ खास इसमें नहीं। अगर इसके परफॉर्मेंस बात देखते हैं या सेटिंग मिलाते हैं अदर फ़ोनों से तो वो सबसे अलग है, आप देख सकते हैं। तो इनकी सेटिंगें कुछ अलग ही दी गई हैं। अगर हम आप अबाउट में देखते हैं तो अबाउट आपको ये मिल जाता है। अगर हम एंड्रॉइड की बात करते हैं तो 7.1.20 आपको एंड्रॉइड मिल जाता है। और अगर हम और कुछ देखते हैं, इस मेमोरी की बात करें, बैटरी के लेवल के देखें तो सब कुछ अलग दिया गया है। आप फ़ोन का नाम चाहे तो चेंज भी कर सकते हैं V30 प्लस से। रैम की बात करें तो 4 GB रैम, 3.6 GB टोटल, 1.8 GB फ्री मिल रही है। स्टोरेज की बात करें तो 128 GB टोटल है, जिसमें 109 GB अवेलेबल है, 18 GB यूज की गई है। ये है फर्स्ट लुक इस फ़ोन का। तो चलिए फ़ोन को और सेटअप कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। अ, अगर हम बात करते हैं इसमें सबसे जो स्पेशल है, स्नैपड्रैगन 835 दिया गया है, 6 इंच की क्वाड एचडी ओलेड स्क्रीन है, 4 GB रैम है, 128 GB रोम है, 16 मेगापिक्सल पर 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, 3300 mAh की बैटरी है, एंड्रॉइड 7.1.2 नॉट है। तो इसका जो स्पेशल है वो स्नैपड्रैगन 835 है। और इसमें जो 128 GB का, बैक साइड की बात करें तो डुअल सिम है, हाइब्रिड स्लॉट है, आप 2 नैनो सिम या फिर 1 नैनो सिम, SD कार्ड लगा 4G बोर्ड सपोर्ट करता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, ऑल मेजर सेंसर, मतलब आपको सारे सभी सेंसर मिल जाते हैं। इसके कैमरे जो हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। मैंने कुछ पिक्चर क्लिक की थी, मैं उसको आपको दिखाऊंगा ज़रूर ही। तो और देख लेते हैं बैक तरफ से, आप देख सकते हैं फ़ोन काफ़ी शाइनी लुक दे रहा है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो चलिए देख लेते हैं फ़ोन के और कुछ फीचर। तो यहाँ पर इसकी जो स्क्रीन है 18:9 की, यही इसकी खास है, क्योंकि 18:9 की स्क्रीन ये LG का सेकेंड फ़ोन है। इससे पहले किसी एक फ़ोन में यूज किया गया था, वो मुझे नहीं याद है। तो आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों आपने तो अनबॉक्सिंग की वीडियो देखी ही ली होगी, इसके बारे में मैंने सारे स्पेसिफिकेशन फीचर सब कुछ बता दिए हैं आप लोगों को। तो मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।